डहर मुचद स्कूल खन कटिज खन गी गतिन दुलड़ लड़ में 5 क्लास पास कटे कस्तूरबा हॉस्टल तेम चलाविना 3 दिन आदो गतिन वेटिंगा हर बांकन इटा अरे सेटिंगा अमा दुलड़ दिसते साहेद बोंदो बोंदो एक विदा 5 क्लास पास कटे कस्तूरबा हॉस्टल तेम चलाविना 3 दिन आदो गतिन वेटिंगा हर बांकन इटा हरे सेटिंगा अमा दुलड़ दिसते साहेद बोंदो बोंदो एक विदा।